हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अभी पंचमढ़ी की वादियों में और मैं आप सभी को महाशिवरात्रि की हार्दिक बधाई एवं शुभकामनाएं देना चाहता हूं। यहां का जो नेचर है उसका मैं क्या ही बताऊं, मनमोहक। आप जब भी यहाँ आओगे मन करेगा आपका कुछ दिन और बिताएं। चलिए अब दर्शन करते हैं यहाँ के अद्भुत शिव जी की प्रतिमा का। और एक बार और आप लोगों को हार्दिक बधाई महाशिवरात्रि का। हर हर शंभू